कछुओं का खून ठंडे प्रकार का पाया जाता है, यही कारण है कि ये सर्दियों में ज्यादा नहीं चल पाते। फैक्ट नंबर 2, कीवी नाम का यह प्यारा सा पक्षी बहुत ही खतरनाक माना जाता है। फैक्ट नंबर 3, मोर एक सर्वहारी पक्षी है जो कि पत्ते, चने और गेहूं के साथ साथ कीड़े और मकोड़ों को भी बड़े चाव से खाते हैं। फैक्ट नंबर 4, एक ब्लू व्हेल मछली 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आसानी से तैर सकती है। फैक्ट नंबर 5, कुछ लोग बिना जहर वाले सांप के डसने के डर से भी मर जाते हैं।